शुभ सकाळ पिले माने सम्यक हित साधन करथिबा भाषा साहित्य शिक्षण कार्यक्रम रो आउ एक स्वतंत्र अध्याय को तुम मानको बहुत बहुत स्वागत करूची मु ममता दीदी तत्सहित स्वागत जनाउची आजिर सप्तम श्रेणी ओडिया विषय भित्तिक शिक्षा दान कार्यक्रम को पिले आजिर कार्यक्रम टिके स्वतंत्र काहेकि मु निश्चय कहिबि कार्यक्रम एथिपई टिके स्वतंत्र बा नियारा बा अलगा काहेकि ना आज तुमर माने गत 30 तारीख रे तुमर उत्थान पाठ सरी जाइछि आज ठारु तुमर विषय भित्तिक कार्य जो साहित्य सौरभ बही सप्तम श्रेणी ओडिया साहित्य सौरभ बही रो माने प्रथम आज प्रथम दिन रे प्रथम विषय आमर आज शिक्षण कार्य रहिछि एवं से शिक्षण कार्य टिकु आमे करिबा पूर्वरु बा शिक्षण कार्य को जिबा पूर्वरु वर्तमान गोटे अमृतमय नाम रे ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ଶୁଭମୟ ନାମରେ ଶୁଭମୟ ନାମଟିକୁ ଆମେ ସ୍ମରଣ କରି ଉଚ୍ଚାରଣ କରି ଗୋଟିଏ କବିତା ବର୍ତ୍ତମାନ ଆବୃତ୍ତି କରିବା ଯେଉଁ କବିତାଟିକି ବା ଯେଉଁ କବିତାଟିର ନାଁ ହେଲା ମା ତାହେଲେ ପିଲେ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ କବିତାଟି ଆବୃତ୍ତି କରୁଛି ତୁମେ ମନ ଦେଇକରି ଶୁଣିବ ତ ତୁମେ ଓତପ୍ରୋତ ଭାବରେ ଜଡ଼ିତ ତୁମର ବାସ୍ତବ ଅନୁଭୂତି ଅଛି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଅନୁଭୂତି ଅଛି ତେଣୁ ସେଇ କବିତାରୁ ତୁମେ ତୁମ ଅନୁଭୂତିକି ବିଶ୍ଳେଷଣ କରିବ ପିଲେ ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ କବିତାଟି ଆବୃତ୍ତି କରୁଛି ମାଟି ମୋର କେଡ଼େ ନିଜର ତାପରି କେହି ନାହିଁ କୋଳଟି ତାର ସରଗ ମୋର ତାସରି କେହି ନାହିଁ ଖାଇନଥିଲେ ଖୁଆଇ ଦିଏ ଶୁଆଇ ଦିଏ କୋଳେ ଆହା କି ମିଠା ତା ତୁଣ୍ଡ କଥା ସଦା ମୁଁ ମନେ ଭାଳେ ରୋଗରେ ପଡ଼ିଥିଲେ ମୁଗଡ଼ି ଆଖିରେ ତାର ଲୁହ ସକାଳ କଥା ଲାଗଇ ପିତା ମନରେ ଆସେ କୁହ ମାଟି ମୋର କେଡ଼େ ନିଜର ତାପରି କେହି ନାହିଁ କୋଳଟି ତାର ସରଗ ମୋର ତାସରି କେହି ନାହିଁ ତାହେଲେ ସତରେ ପିଲେ ନାଇଁ ଆମର ଏଇ ପରିବେଶଟି ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଇ ମା ନାମଟି ସ୍ମରଣ କରି ଆଜି ଅମୃତମୟ ହୋଇଯାଇଛି ମାଆର କୋଳ ସ୍ୱର୍ଗ ଏଇଟା ତୁମର ବାସ୍ତବ ଅନୁଭୂତି ପିଲେ ଅଧିକା କହିବା ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ ତେବେ ସତରେ ପିଲେ ଏଇ ମା ନାମଟି ଏମିତି ଏକ ଅମୃତମୟ ଶବ୍ଦ ଯାହାର କିଛି ପରିକଳ୍ପନା ନାହିଁ ଯାହାର କିଛି ଆଦି ନାହିଁ ଯାହାର କିଛି ଅନ୍ତ ନାହିଁ ଯାହାର ମହନୀୟତାର ସୀମା ମଧ୍ୟ ନାହିଁ ଯିଏ ଆକାଶଠାରୁ ବିଶାଳ ପୃଥିବୀଠାରୁ ବଡ଼ ସାଗରଠାରୁ ଗଭୀର ଯିଏ ଅମୃତମୟୀ ସ୍ନେହମୟୀ କରୁଣାମୟୀ ମଙ୍ଗଳମୟୀ ସେଇ ଜଗଧାତ୍ରୀ ଆମର ଧରିତ୍ରୀ ମାଆ ଭଳି ଯିଏ ସର୍ବସହା ତ ପିଲେ ସେଇ ମାଆର ହୃଦୟ କେତେ କୋମଳ ଫୁଲଠାରୁ ମଧ୍ୟ ନରମ ଯାହାର କୋଳ ସନ୍ତାନ ପାଇଁ ସ୍ୱର୍ଗ ଏବଂ ଯାହାର ପଣତକାନି ସନ୍ତାନର ସୁରକ୍ଷା ବଳୟ ବା ସୁରକ୍ଷା କବଚ ଯାହାର ହୃଦୟ ଯାହାର କୋଳ ଏବଂ ଯାହାର ପଣତ ଏଇଭଳି ଏବଂ ଯାହାର କୋଳରେ ମୁଣ୍ଡ ରଖି ଶୋଇଗଲେ ଜୀବନର ସମସ୍ତ କ'ଣ କ୍ଲାନ୍ତି ଅବସାଦ ମାନେ ମେଣ୍ଟି ଯାଇଥାଏ ତେଣୁ ସେଇ ଅମୃତମୟୀ ସେଇ କରୁଣାମୟୀ ମା ଆଖି ଆଗରେ ସବୁବେଳେ ତାର ସନ୍ତାନ ଯେତେ ବଡ଼ ହେଉ ସବୁବେଳେ ଛୋଟ ଶିଶୁଟିଏ ତ ସେ ସବୁବେଳେ ତାର ଖାଇବାକୁ ନ ଦେଇ ସେ ମାନେ ସେ ନିଜେ ନ ଖାଇ ତା ସନ୍ତାନକୁ ଖାଇବାକୁ ଦେଇଥାଏ ଲାଳନ ପାଳନ କରିଥାଏ ଜୀବନର ଜୀବନ ଯନ୍ତ୍ରଣାରେ ଜୀବନରେ ବାଟ ଚାଲୁ ଚାଲୁ ଜୀବନ ରାସ୍ତାରେ ସେ ସବୁବେଳେ ସେଇ ଯନ୍ତ୍ରଣାର ବିଷକୁ ପିଇ ସନ୍ତାନର ସବୁବେଳେ ଅହେତୁକ ମଙ୍ଗଳ କାମନା ଅବିରତ ସେ ସନ୍ତାନର ମଙ୍ଗଳ କାମନା କରୁଥାଏ ତେବେ ଯେତେବେଳେ ପିଲେ ଆମେ ଯାହା ହାତର କୋମଳ ପରସରେ ଆମ ଜୀବନର ଅସରନ୍ତି ଦୁଃଖ ଅବସାଦ ମେଣ୍ଟିଯାଏ ସେ ହେଉଛି ଆମର ସେଇ ଅମୃତମୟୀ ଜନନୀ ମା ତ ଯେତେବେଳେ ପିଲେ ଆମେ ଜୀବନର ଜଟିଳ ପରିସ୍ଥିତିରେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ରାସ୍ତାରେ ବି ଯାଉଛେ ଝୁଣ୍ଟି ପଡ଼ୁଛେ ଆମେ କାହାର ନାଁଟି ନେଉଛେ କ'ଣ କହୁଛେ ମାଲୁ ବୋଉଲୋ ଏମିତି କହିଦେଉଛେ ନା ତେଣୁ ସେ ମା ସବୁବେଳେ ଯୁଗେ ଯୁଗେ ସବୁବେଳେ ଆମର ନମସ୍ୟ ଆମେ ସବୁବେଳେ ତାକୁ ପ୍ରଣାମ ଜଣାଇବା ତାକୁ ଭକ୍ତି କରିବା ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ତା ଆଖିରେ କେବେ ଲୁହ ଦେବାନି ତା ଓଠରେ ଟିକେ ନାଙ୍କୁ ହସ ଦେବା ତ ପିଲେ ଏଇ ମାଆର ସଂଜ୍ଞା ଅନେକ ପ୍ରକାର ଯେମିତିକି ଜନ୍ମଦାତ୍ରୀ ମା ଯେମିତିକି ପାଳିତା ମା ଯେମିତିକି ଧରିତ୍ରୀ ମା ଆଉ ଗୁରୁମା କିନ୍ତୁ ଏଇ ସାଧାରଣତଃ ଜନ୍ମଦାତ୍ରୀ ମା ତାର ପିଲା ପ୍ରତି ଅହେତୁକ ଆକର୍ଷଣ ତା ପିଲା ପ୍ରତି ଥାଏ ଏବଂ ଜନ୍ମଦାତ୍ରୀ ମାଆର ଥାଏ ସନ୍ତାନର ମଧ୍ୟ ମା ପ୍ରତି ଥାଏ କିନ୍ତୁ ଆଜି ଆମେ ଜଣେ ଏମିତି ମାଆଙ୍କ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା ଯିଏ ଜନ୍ମ ନଦେଲେ ମଧ୍ୟ କେବଳ ଲାଳନ ପାଳନରେ ନିଜର ବାତ୍ସଲ୍ୟ ମମତାକୁ ଅଜାଡ଼ି ଦେଇ ତ୍ରିଭୁବନର ଶ୍ରେଷ୍ଠ ମାଆ ହୋଇପାରିଛି ଯୁଗେ ଯୁଗେ ଇତିହାସ ସେଇ ମାଆର ସେଇ ମାଆଟିର ନାଁଟିକୁ ନିଏ ଯିଏକି ହେଲେ ବା ଯାହାର ନାଁ ହେଲା ଯଶୋଦା ମା ବା ଯଶୋମତୀ ଜନନୀ ତାହେଲେ ପିଲେ ଏଇ ନାଁଟିକୁ ଧରିଦେଲେ ଦୁନିଆରେ ସମସ୍ତେ ବୁଝିଯାଆନ୍ତି ଯେ ବାତ୍ସଲ୍ୟ ସ୍ନେହ ଅନୁରାଗର ମୂର୍ତ୍ତିମନ୍ତ ବିଗ୍ରହ ସେଇ ଅସରନ୍ତି
कौन करुणार भंडार यही माँ बाई जशोदा माँ तेब आस पिले आज आम तुम साहित्य सौरभ बहीर जो आमर प्रथम विषयटी जो पद्य अच्छी आमर कलामाणिक पद्य मध्यम आम से जशोमती जननी अनंत बात्सल्य ममतार निदर्शन य जशोदा माँ विषय आम जाणी पिले तेरे यही कविता को जीवा पूर्व कविता आम आवृत्ति करने पूर्व आम टे कवि परिचय विषय में निहाती पिले आम जाणी आपको किए लिखिंट पद्यटी ताले पिले यार कवि हेले विदग्ध कवि अभिमन्यु सामंत सिंघार जे कि आम साहित्य जगतर जड़े जागतिक वार्ताप्रह जागतिक वार्तावह आम उत्कल साहित्य संस्कृति परंपरार जी हूँ जड़े महान स्रष्टा महान साधक एवं आम उत्कल साहित्य समाजर जे हूँ जड़े उज्जवल तारका सदृश एवं उज्जवल चरित्र तबे पिले यही कवि यही विदग्ध कवि अभिमन्यु सामंत सिंघार सतरश देखा मुझे कलापटर लिखिदेई से सतरश षाठी मसीहा माघमास शुक्लपक्ष सप्तमी तिथि से जाजपुर जिलार कोड़ी ना बालिया ग्रामर जाजपुर जिलार बालिया ग्रामर एक सामंत परिवार रे संभ्रांत परिवार रे से जन्मग्रहण करथिले तांका पितांकर नाम थिला इंद्रजित तांका पितांकर नाम थिला इंद्रजित सामंत सिंघार एवं मातांकर नाम थिला तुलसी देवी एक कवि नौ वर्ष वयस रे जेतेबेले कि पिला तार धूलि खेल छाड़ न थाए से यही नौ वर्ष बयस बालिया उआसर गोटे करमंगा गच्छ अच्छी एबे भी से गच्छा पिले अच्छी से करमंगा गच्छ मूल रे बसी से तांकर प्रथम कविता बोले हुंगो बोले हुंटी ए कविता टी को प्रथम से रचना करथिले एवं से कवितार पिले गोटे पद मोर मन पड़ुची करमंगा गच्छ छाई गो बोले हुंटी करम जहार सफल होइब करम जहार सफल होइब कृष्ण को पाइब सही गो बोले एई भली पिले से सरल गाउँली भाषा रे अनेक काव्य कविता रचना करि जाइछंती सेई काव्य कविता गुडिक मध्यरु मुख्य हला विदग्ध तांकर चित विदग्ध चिंतामणि एवं बाघ गीत चढ़ई गीत सुलक्षणा प्रेमकला एवं प्रेम तरंगिणी एई भली अनेक काव्य कविता को से तांकर अनवद्य सृष्टि सबुठारु तांकर श्रेष्ठ काव्य हला पिले कोन जानिछ विदग्ध चिंतामणि पिले से विदग्ध चिंतामणि से कवि ना कहीं एवं से काव्यटर ना विदग्ध चिंतामणि कहीं तुमको कहबी ताले पिले यही कवि अभिमन्यु सामंत सिंघार थिले जने रीतिजुगीय कवि ताले रीतिजुगीय कवि कहले तुम मनरे प्रश्न उठुथिबे जे रीतिजुगीय कवि कौन ना सेतेबेले सेई समय से सामंत सिंघारंक समय रे आमर लेखा अनुसार युग को विभिन्न भाग में विभक्त करा जमीक सारला युग आदिकवि सुद्रमणि सारला दास महाभारत लिखी तेणु यही महाभारत से जो लिखी से युगर ना है सारला युग तापर आसला पंचसखा युग पंचसखा युगर जगन्नाथ दास नवाक्षरी छंदे भागवत रचना करते बलराम दास लक्ष्मीपुराण चौदह अक्षर छंदे लक्ष्मीपुराण रचना करते सी होगा पंचसुखा पंचसखा युग तापर आसला रीतिजुग रीतिजुग आमर रीति नीति आमर चाली चलनी संस्कृति परंपरा उपर आधारित काव्य कविता मान रचना कले विदग्ध कवि अभिमन्यु सामंत सिंघार तापर आसला आमर गोपबंधु कर सत्यवादी युग गोपबंधु उत्कलमणि गोपबंधु दास तापर आसला प्रगति युग प्रगतिवादी युग तापर आधुनिक युग यही युग को विभागीकरण करा तबे से समय आमर लोकचलनी परंपरा उपर आधारित ए काव्य कविता ए कवि लिखी थे सी होती अभिमन्यु सामंत सिंघार हेल्ले जन रीतिजुगीय कवि बोली आख्या दि जाए तो पिले कहीं विदग्ध कवि कहगला तुम मन में निहाती प्रश्न उठुथे पचर गोटे छोटिया कहानी अच्छी मुझे तुमको दुई मिनट कहीदे से कहानी है पिले कवि अभिमन्यु सामंत सिंघार को बापा पुत्रिष्टि यज्ञ करते चौदह वर्ष बयस बह करते निमाई चरण हरिचंदन पर विमला देवी सहित बह करते बह पर अभिमन्यु सामंत सिंघार स्त्री को खूब भल पाते एवं से स्त्री मध्य स्वामी को जीवन दे भल पाते थे भल पाइबार परीक्षा नहीं अभिमन्यु सामंत सिंघार कौन कले ना तीन चारज सांग को नहीं पाख जंगल को पलैले और जड़े बंधु को पठैले मिछुरु जहाँ कह मिछ जे अभी को बाघ खाईगला अभिमन्यु को
बंधु जाकर कहीदे क्या नाई विमला देवी की सामंत अभिमन सामंत सिंहर स्त्री से जोबले मिछ खबर पाखे पहुँची जाए विमला देवी पाखे से सांगे सांगे से पिले खसी पड़ प्राणत्याग कले टी पड़े सांगे सांगे एथर स्वामी प्रति के भल पाइबा था पे तुम्हें भाव से दिन ठार् कवि बहुत दग्धभूत हो गले विरह माने स्त्री विच्छेद स्त्री विरह से केवल जल्वा लगिले से ज्वलन भितर से ये चिंतामणि काव्य लिखिले से जेहेतु बीरु विरह विरह दग्धी हो दग्धीभूत हो से काव्य लिखि तार ना देते विदग्ध चिंतामणि ए विदग्ध चिंतामणि राधाकृष्ण सारस्वत प्रेम वर्णना कर राधाकृष्ण विरह को से मिलन में परिणत कर राधा बेश वर्णना होती गोपलीला विभिन्न प्रकार काव्य कविता ए से वर्णना करते पे ये काव्यटी गोटे 96 छंद विशिष्ट एक असंपूर्ण काव्य 100 छंद विशिष्ट करने कवि चाहते से कौन से कारणवशत से तबे पिले ए आमे आज जो कलामणिक पद्यटी आम वर्तमान उद्दिष्ट प्रसंग रही अभिमन सामंत सिंहर रचित कौन विदग्ध चिंतामणि 67 छंदर संगृहित होती चल पिले आम कविताटी को बर्तन स्वर छंद ताल लय एवं उपयुक्त जतिपात अनुसार सुंदर भाव में आम आवृत्ति करवा तुम स्क्रीन रे पिले देख कवि कवि तुम स्क्रीन रे देख पिले कवि परिचय जान लड़ापटार भी लिखिदेई तेल पिले चल आम कविताटी को उपयुक्त ढंग से आम आवृत्ति करवा तेल पिले देख मु कविताटी आवृत्ति करुच्ची तुम्हें मन देकर शुण मुझे जतिपात मुझ नौ मोर श्वास घात कौटी तुम्हें अनुमान कर आम 32 कार्यपद पढ़ी थे स्वर छंद ताल लय कवितार केमी आम आवृत्ति करवा पे वर्तमान कविता आवृत्ति कर धीरे खे न कान रे कृष्ण विलंबिता वात्सल्य ममता घेनी भाळुछंती माता मो कला निधन संखाली मोर दरिद्र पसरा अंधल उड़ी बाबूरे हृदरत्न हारा मो कला माणिकरे मो जीव जीवन नयन प्रतिमा तोते की पासोरी हेब मोर सुख सीमा मो कला माणिक रे डरु थाउ अंधार को रखी जाऊ गोरु जन बिले कविता आवृत्ति कली तुम्हें सेमती भल भाव आवृत्ति कर मुखस्थ कर मुझे जतिपात श्वासघात है तुम्हें जापार तो तुम्हें यापर कविता भल भाव टी आवृत्ति कर दियो तापर पिले आम आग को आम शिक्षण कार्य जा तो वर्तमान पिले आम कविताटर पाद पूरण करवा पाद कौन पिले तुम्हें जाच पदर प्रत्येक पंक्ति को पाद कहुए बोली आम आगे मानने विगत अध्याय आलोचना करिछे तेणु ये पिले गोटे पद ये टोटाल गोटे पद यटा है पाद यटा गोटे पाद यटा गोटे पाद बर्तमान आम पाद पूरण करवा तो पिले देख निधन संखाली मोर दरिद्र पसरा तार परवर्ती पादटी पिले कौन हम पिले ना अंध लौड़ी बाबूरे हृदरत्न हारा देख निधन संखाली मोर दरिद्र पसरा अंध लौड़ी बाबूरे हृदरत्न हारा ये आम बर्तमान यार परवर्ती पादटी आम पूरण कले जनक जननी सुख कहीं सारू जनक जननी सुख कहीं सारू यार पूर्ववर्ती पादटी आम पे पूरण करवा तार पूर्ववर्ती पादटी है कौन हम ना डरु थाउ अंधार को रखी जाऊ गोरु बात्सल्य ममता घेनी भाळुछंती मात कौन हम पिले तुम्हें बर्तमान तुम बही खाता कलम सब बाहर करथिबो निश्चित ताकू पिले लिखि पकाओ पाद पूरण कर कौन हम ना
बात्सल्य ममता घेनी भाड़ मत तार पूर्ववर्ती कण हम ना पादटी आईटी ना धीरे घेन कानन कृष्ण विलंबित ताले बर्तमान पिले आम कवितार किसी पाद पूरण करदे बर्तमान आम तार भावार्थ जाणी भावार्थ जाणी पूर्वर पिले आम तार टे पृष्ठभूमि संपर्क जाना प्रच्छदपटर कहानी जाना कौपे यहाँ पर्यवेक्षित ये कविताटी कौपे आधारित कौन रही है यार पृष्ठभूमि तो पिले नंद आउ जशोदा कृष्ण बा श्रीकृष्ण थे एकम्र संतान वृद्ध काल एकम्र संतान थे से प्रतिदिन कृष्ण गोचारण उद्देश्य सांग मान सहित गोपाल बालक मान सहित से जंगल को गाई चरवाई पलाऊ तो पुणी संध्या पूर्व फेरी आसुले कि दिनकर घटना कृष्ण आउ संध्या पूर्व फेरी ना जहाँफल संध्या जाए राति माता विभिन्न आशा आशंका माँ मन बात्सल्यमयी जननी से माँ मन विभिन्न आशा आशंकर मन भरी जाए मो पिलार कौन है केमी आस अंधार है से अंधार कूडर तो एमती से भाभी होती शेषे से यही भावना भितर कृष्ण गुण गुड़ी बाहुनी बाहुनी से कांदी विलाप कर वर्तमान कवि ये जो स्नेहमयी जननी बात्सल्यमयी जननी जो व्याकुलता को जो हृदय व्याकुलता को कवि यही पदरे कवि ये कविताटी सुंदर भाव में परिस्फुटन करणना करें पिले वर्तमान माँ कौन भावुंट कृष्ण विषय विलंब हेतु आम जाना ये कविता मध्यम ये पद मध्यम पिले धीरे घेन कानन कृष्ण विलंबित बात्सल्य ममता घेनी भाड़ मत जदि पार पिले टे शीघ्र शीघ्र टिपिदि तुम खातार धीरे धीरे मानने पंडित मैने धीरे अर्थ पिले पंडित मैने जो कवि एठी कहते पंडित मानक पंडित मैने तुम्हें वर्तमान शुण श्रीकृष्ण जशोदा श्रीकृष्ण थे एकम्र संतान जे कि मुझे पूर्व पृष्ठभूमि कहली तो से गाई चरवाई बण को जारी फेर विलंब होवर माँ मन आशा आशंकर भरी जा आशा विभिन्न प्रकार से कणु तेणु मनरे भाभी नहीं छुआ केमी आसब बोली से चिंता करी कौन करुँचर गुण गुड़ी सुमरणा कर माने गुण गुड़ी से मन पकई भावुंट ढाड़ तो ये कवि जशोदा जननी हृदय अनंत बात्सल्य प्रेम को सुंदर भाव यह पदरे वर्णना करापर पे आम जा नेक्स्ट पद को निधन संखाली मोर दरिद्र पसरा अंध लौड़ी बाबूरे हृदय रत्नहरा एठार कवि कहते पदर कवि वर्णना करुच्चे निधन जे धनहीन गरीब लोकर जदि स्वल्प धन थाए बा अल्प धन थाए से सात गंठी पकई पिले साहित्य रखी थाए तो से जशोदा श्रीकृष्ण थे से गोटे निधनर धन संखाड़ी मानने अति प्रिय जमती गोटे धनहीन व्यक्तिर अल्प धन जमी तार अति प्रिय होता है सेमती श्रीकृष्ण थे जशोदा अति प्रिय वस्तु है दरिद्र पसरा पिले कौन ना गरीब लोकर पसरा है बिक्री जात द्रव्य पूर्ण एक पाप मान पात्र जमी दही पसरा फूल पसरा जमती सेमती श्रीकृष्ण थे माँ जशोमती कौन ना यही दरिद्र गरीब लोकर पसरा सदृश जमी गरीब लोकटे तार दही बिक्री करी तार कुटुंब प्रतिपोषण करे पसरा छड़ा तार अन्य विकल्प आ कि न थाए सेमती माँ जशोदा कृष्ण छड़ा आ कि विकल्प नथिला तो अंधर लौड़ी जमी गोटे अंध लोकर बाड़ी केवल तार सहारा तार बंचार सहारा बाड़ीटी हजिगले जमी से बंचापी राह रास्ता पाएनि सेमती कृष्ण बिना जशोदा बंचार राह रास्ता पा न तेणु कृष्ण थे जशोदा अंधर लौड़ी सदृश बा अंध लोकर बाड़ी सदृश हृदय रत्नहरा जमी गोटे स्त्री लोकर ता गलार रत्नहार जमी बहुत मूल्यवान से घोड़े पोड़े जमी पूरा रखि थाए जमी जत्न साइती रखि थाए सेमती माँ जशोदा कृष्ण थे गलार रत्नहार सदृश यही पदटी कवि तर अनंत स्नेहमयी जननी स्नेह को बात्सल्य प्रेम को सुंदर भाव पदटी वर्णना करपर मो जीव जीवन तुहि नयन प्रतिमा तोते कि पासरी हेब मोर सुख सीमा कला माणिक कवि वर्णना करुँचे माँ जशोदा जदि शरीर माँ जशोदा जदि शरीर हूँ कृष्ण तांकर आत्मा एवं माँ जशोदा जदि जीवन हूँ कृष्ण होती निश्वास तेणु कृष्ण को छाड़ीदे
माँ जशोदाकर किसी अतापता सत्ता किसी ना जमी आत्मा बिना शरीर किसी सत्ता ना जीवन बिना निश्वास निश्वास बिना जीवन किसी सत्ता ना सेमती कृष्ण का बिना माँ जशोदाकर किसी सत्ता नथिला बोली से निजे अनुभव करिसंती बा कवि ठारे वर्णना करिसंती मातृदर वात्सल्य प्रेम को तो आउ मध्य जशोदा जणे राणी हेले मध्य सकल ऐश्वर्य पाद तले थिले मध्य से जणे नंदर राणी बा गोपापुर से राणी हेले मध्य सकल ऐश्वर्य को से तुच्छ मणुले कृष्ण बिना से कौन सी सुखर परिकल्पना करि पारु नथिले कृष्ण जदि अछन्ति ताहाले जशोदा अछि जशोदा जदि माने कृष्ण बिना से किछि माने कोनोसी प्रकार सुखर से परिकल्पना करु नथिले कृष्ण थिले तांका सुखर सीमा बोली कवि ठारे वर्णना करिछंती तापरे डरू थाऊ अंधार को रखी जाऊ गोरु जनक जननी सुख काही पाई सारू एठि कवि कौन कहिछंती जे कृष्ण जशोदाक मतरे कृष्ण अंधार को डरती किंतु कृष्ण प्रकृत अंधार को डरती कि सकल अंधार जी सी हूँ स्वयं विष्णु जे धरार अवतार ग्रहण करंस को निधन करने से केवे अंधार को डरबे कि से छ दिन जितेबाला से पुतना राक्षस शुणी मारी सकटासुर अघासुर बकासुर यह राक्षस मानक निधन करते कालिया दलन करते से गिरी गोवर्धन को काणी अंगुठी से सात दिन व्यापी से धरी रखी थे तेणु कृष्ण केबे भी माने अंधार को डरबे कि माँ जननी हृदय यहाँ हूँ वात्सल्य प्रेम तर स्नेहमयी जननी हृदय ये हूँ अगाध असरती प्रेम निदर्शन कवि ये कौन वर्णना करिछंती मातृ हृदय प्रेम असरती वात्सल्य प्रेम को से वर्णना करिछंती कवि अभिमन्यु सामंत सिंहर ताले पिले एठि आमे एई चारिपद कविता वर्तमान आमे नेइचे आजिर शिक्षादान कार्यक्रम रे तो तार भावार्थ आमे पिले जानिगले तुमे स्क्रीन रे वर्तमान माँ जशोमतींकर माने विभिन्न प्रकार फटो तुमे देखुथिबो तापर पिले चालो आमे वर्तमान कौन करिबा ना किछि शब्दर अर्थ आमे एठि जानिबा कठिन शब्दर अर्थ आमे पिले एठि जानिबा एठि देख मु लेखि देछि भाळुछंती भाबुछंती धीरे पंडित माने घेन ग्रहण कर देख पिले स्क्रीन रे भी तुमे देखि पारुथिबो निधन धनहीन घेन ग्रहण कर संखाळी संखाळी हेला अति प्रिय एठि पिले देख वर्तमान मु लेखि देछि संखाळी हेला अति प्रिय जिनिस एवं लौडी हेला बाडी पासोरी हेला भुली सारु हेला शेष करु माने एठी जतेबेले सारू माने कौन माने कृष्ण जशोदा कही रे बापा तू माने अंधार को तो डरू तू कहीं बुढ़ा बापा माँ दीटा को कहीं कष्ट दौचु कहीं जनक जननी सुख तू हूँ मोर सुखर सीमा कहीं तू ये सुख को शेष करदे कहीं विलंब करुचु धन जल्दी जल्दी पलि आसे से आम भावार्थ में कही सारू मैने शेष कर ये माँ जशोदा कृष्ण को मन मन कही माने मातार जो आकर्षण जा क्या पाखे छुआ पाखे जामी पहुँच माँ विलाप कर रोदन कर पे आम सरी जा कौन ना आम शब्दार्थ सरी जा बर्तमान आम आसवा कविता संपर्कित तो किसी प्रश्न उत्तर करवा पे कह कलामणिक कवित कवि नाम कौन उत्तर कौन ना विदग्ध कवि अभिमन्यु सामंत सिंहार कौन पे लिखिदि विदग्ध कवि अभिमन्यु सामंत सिंहार यही कविताटी क्यों काव्यू आसी ना विदग्ध चिंतामणि काव्यू आसी कृष्ण को किए झुरी होती स्क्रीन रे पिले तुम्हें देख देख समस्ते भी लिखि पका पिले कृष्ण को किए झुरी होती ना माता जशोदा कृष्ण क्या डरुले ना कृष्ण अंधार को डरुले श्रीकृष्ण को कलामाणिक कहार अर्थ पिले कौन ना कलामाणिक हूँ एक माने माणिक हूँ गोटे मूल्यवान सुंदर चिकण लाल रंगर एक रत्न माने एकदम मूल्यवान तेणु एठी जशोदा कृष्ण को कलामाणिक से तो लाल माणिक माणिक रंग लाल किंतु जशोदा कहीं कलामाणिक डाकुले ना कृष्णकर रंग श्यामल वर्ण एवं जशोदा आखिरे कृष्ण एक मूल्यवान माने माणिक ठारु आहुरी मूल्यवान थिबारु माँ जशोदा कलामाणिक बोली कहुते कलामाणिक बोली संबोधन कर डाकुले मो धन मो कान्हो मो कन्हई मो कलामाणिक ना धरी के भी डाकुन ये जननी हृदय असरती प्रेम असरती स्नेहर निदर्शन को कवि वर्णना करपर पे आस आम देखा गोटे अर्थगत पार्थक्य अर्थगत पार्थक्य पे आम दर्शेवा देख
निधन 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 स्क्रीन रे बिले तुम्हें भी देखुच निधन माने धनहीन बा गरीब आउ ए निधन अर्थ विनाश भी मृत्यु हम तापर बिले आम देख तल लिखित शब्द गुड़िकर दुईटी लेखे किसी शब्दर आम प्रति शब्द लिखा तुम आगे बिले लिखिदेल कि देख आम तार प्रति शब्द किसी लिखा देखुच बिले स्क्रीन में तुम्हें देखिपार कानन कानन अर्थ है बण जंगल भी हम आउ नयन नयन माने आखि आउ भी हम चक्षु तापर पिले ये देख घेन घेन माने ग्रहण कर संखाली है अति प्रिय एटा है शब्द अर्थ है तापर मत मत है मत है मा जननी माँ हम जननी भी हम तापर दरिद्र दरिद्र माने गरीब जल्दी जल्दी पिले लेख गरीब आउ लौड़ी लौड़ी है बाड़ी बा जष्टि बाड़ी बा जष्टि है पिले आम अर्थगत पार्थक्य आम जाणीदे तो बर्तमान पिले आम शिक्षण कार्यटी सरी जा तुम्हें किसी गृह कार्य रही तुम्हें गीतट को पूरा मुखस्थ करदब ये चारिपद गीत को मुखस्थ कर पुणी आम आगामी अध्याय पुणी है गोटे बार पद विशिष्ट एक पद्य पुणी आम आसंता अध्याय पुणी नेक्स्ट परवर्ती अध्याय आम आउ किसी पदर अवतारण करवा वर्णना करवा आज आम शिक्षण कार्य सरी जा तुम्हें गीतट को भल भाव मुखस्थ करदेव एवं कवि परिचय टी भल भाव मुखस्थ करदेव यहाँ जान लें पिले तुम्हें सब गुड़ाक प्रश्न उत्तर करी पद्यटि को तुम्हें सुंदर भाव में मुखस्थ करदेव एवं उपयुक्त स्वर में मुखस्थ कर जमी तुम्हें गाईपर क्लासरूम जमी गाईपर बर्तमान एति की तुम्हें प्रश्न उत्तर कर गुरुजी गुरु माँ पाखु ह्वाट्सअप पठेब पिले ताहले जदि तुमको ये भिडियोटी आज शिक्षण कार्यटी भल लगी ताहले तुम्हें ताकु लाइक करदब सांग सहित सेयार करदि जार बापा कि आंड्रॉइड मोबाइल नहीं पलि था आसला तुम्हें ये शिक्षण कार्यटी करदेपर ताहले पिले आज आम ये शिक्षण कार्य आम सरी आज आम रहा घरे रहा सुस्थ रहा सुरक्षित रहा पाठ पढ़ा आगक बढ़िया तेब पे आम रहा धन्यवाद।